तत्क्षण उन्हें हॉस्पिटल में हम लोग के द्वारा शिफ्ट कराया गया, लेकिन उनकी मृत्यु हो गई। उनके साथ उनकी धर्मपत्नी थी। इस केस का अनुसंधान तुरंत प्रारंभ किया गया। एक स्पेशल टीम बना के अनुसंधान प्रारंभ किया गया, तकनीकी अनुसंधान किया गया। तकनीकी अनुसंधान के उपरांत कांड घटना को अंजाम देने वाले जो हत्यारे थे उनकी गिरफ्तारी हुई। उनका नाम अजहर उर्फ अजहरुद्दीन उर्फ दुलारे, इनके पिताजी मोहम्मद नसरुद्दीन साकिम नवलपुर नगर थाना के सिवान के रहने वाले हैं। इनकी गिरफ्तारी की गई। इनके द्वारा सारे मामले को बताया गया। इनके द्वारा घटना कारित किया गया था, एक्सेप्ट किया गया। इस घटना को कारित करने में ये अकेले थे और मृतक की पत्नी भी इनसे लगातार संपर्क में थी। लंबे समय तक अजहरुद्दीन और मृतक की पत्नी का अफेयर इन्वेस्टिगेशन में सामने आया है और घटना का कारण भी यही है। सर, एक साल पहले शादी हुई थी। तो एक साल पहले शादी हुई थी, फिर उसके बाद इतना लंबा समय ये संबंध चला क्या? शादी के बाद भी चलता रहा था? इन्होंने स्वीकार किया। ये काफ़ी पहले से इनका संबंध था, मैरिज के बाद भी संबंध बना हुआ रहा और घटना के दिन भी लगातार ये लोग संपर्क में। और भी बहुत सारी ये तो उपलब्धि हुई कि पुलिस ने इसे 24 घंटे के अंदर सुलझा दिया है, लेकिन दिन दहाड़े 2:30 बजे दिन में प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर कोई आदमी आता है, गोली मार करके हत्या करके चला जाता है। उस वक्त क्या सुरक्षा की व्यवस्था थी? इस तरह की घटना सरेआम अंजाम हुआ। ये घटना एकदम निकास द्वार पे यात्री बैठे हुए थे और वहीं पे इनके द्वारा घटना किया गया है और उसके बाद भगदड़ की स्थिति में ये निकास द्वार से निकल के पलायन कर गए। क्या सर स्टेशन पर सर प्लेटफॉर्म पर बिना टिकट के जांच नहीं हो रही है? प्लेटफॉर्म टिकट की जांच नहीं हो रही है? आम आदमी जो कॉमन घूम रहा है उसकी जांच नहीं हो रही है? ऐसे क्या कुछ मामला है? अभी सीसीटीवी यहाँ पे नहीं है, जिसके कारण थोड़ी दिक्कत हो रही है मॉनिटरिंग में, लेकिन सीसीटीवी यहाँ लगाया जा रहा है। आने वाले समय में यहाँ पे सीसीटीवी हो जाएगा, जिससे भी मॉनिटरिंग होगी। रही बात रेलवे प्लेटफॉर्म पे और सर्कुलेटिंग इस तरह एरिया की में, घटना नहीं हो उसके लिए क्या कदम उठाया जाए? रही बात सर्कुलेटिंग एरिया में और रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म्स पे सुरक्षा की बात, तो अवेलेबल जो साधन है उनका डिप्लॉयमेंट किया जाता है। पदाधिकारी नियुक्त रहते हैं, थानाध्यक्ष यहीं पे हैं और सुरक्षा देखी जाती है। सर, यहाँ पर सीसीटीवी सर अपराधियों की पहचान कर सकती है, अपराध रोक नहीं सकते। रोकने के लिए क्या सटीक उपाय किए जाएंगे उसके लिए कि ऐसी घटना न हो? सुरक्षा यहाँ पे और डिप्लॉयमेंट ज़्यादा रखना होगा प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे, चूँकि इस तरह की घटना घटी है। भविष्य में इस तरह की घटना की पुनरावृत्ति यहाँ पे ना हो, इसकी विशेष निगरानी रखी जाएगी और डिप्लॉयमेंट को बढ़ाया जाएगा। सर, पत्नी ही